आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे काटने के बाद व्हाइट निकलेगा या रेड? जिनको लगता है कि व्हाइट निकलेगा वह लोग लाइक करके बताओ, जिन्हें लगता रेड निकलेगा वह सब्सक्राइब करके बताओ। चलो कटकर देखते हैं क्या निकलता है। इससे पहले दोस्तों, रुक जा बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, और जाते जाते बेटा कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। ये तो रेड था।